एक दिन सुबह सुबह अर्जुन अपने ट्रैक्टर पर सवार होकर खेत जोतने गया। सूरज की हल्की किरणें खेतों पर पड़ रही थीं और हवा में ठंडक थी। जैसे ही उसने ट्रैक्टर चलाना शुरू किया, अचानक ट्रैक्टर की राह में एक बड़ा सा काला सांप निकल आया। सांप फुफकारते हुए ट्रैक्टर के सामने आ गया। अर्जुन घबरा गया, पर उसने होश नहीं खोया। उसने तुरंत ट्रैक्टर रोका और दूर से सांप को देखने लगा। गांव के लोग कहते थे कि वो सांप खेत के पास की पुरानी बारी में रहता है, पर कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता। अर्जुन ने एक लंबी लकड़ी उठाई और धीरे धीरे सांप को दूर भगाने की कोशिश की। सांप कुछ देर फुफकारता रहा, लेकिन फिर धीरे धीरे रेंगता हुआ झाड़ियों में चला गया। अर्जुन ने चैन की सांस ली और फिर से ट्रैक्टर स्टार्ट किया। लेकिन ये क्या, अर्जुन के लिए किसी ने एक लाइक तक नहीं किया।